Hello and welcome everyone, myself Bhagyashree. Today we are going to continue our topic, that is illustrations of CMA final paper number 15, study note number 4, that is ABC management illustration. So today we will solve illustration number 3. Precious Auto Company Limited manufactures and sells two automobile components, that is A and B. Both are the identical with slight variation in design, right? Although the market for both the products is same, the market share of the company for product A is very high and that of product B is very low. Okay, the company's accountant has prepared the following profitability statement for two products, cost production. Okay, same for both the products. Okay, so this information is very basic, so we can easily understand this. So direct material is given this much, direct labor is this much. Direct expenses, that is subcontract charges, that is this much. Okay, so this is the prime cost. Okay, direct material, direct labor, direct expense, agar hum log ne total liya to prime cost mil jayega. Overheads, 400% of direct labor. Okay, ye jo direct labor hai uska 400% hai, wo baki ke overheads hum log ka hota hai. So total cost is 281. Okay, this is per unit. Okay, ye jo hai wo per unit hum log ko diya hai, total cost. Next, product A, product B, quantity sold is this much and for B it is 23,150 and total of both these products is this much. Okay, unit sale price, so A ka selling price itna hai, B ka selling price itna hai currently. Okay, the total sales realization, okay, simply multiply kiya to hum log ko ye sales easily mil jayega. Okay, cost of sales as above, so this is the cost of sales of both the products total. Okay, and margin it means it is a profit of both the products total. Ye dono products ka total profit kitna hota hai wo hum log ko diya hai. Okay, now story starts from here. The company's marketing manager, after attending a workshop on activity based costing, challenges the accountant's figure. Okay, so company ka jo marketing manager hai usne workshop attend kiya ABC इसका एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग का जो भी है वो वर्कशॉप अटेंड किया, तो उसने बोला अकाउंटेंट को कि हम लोग इसका प्रॉफिट है कंपनी का वो इंक्रीज कर सकते हैं. उसने चैलेंज किया अकाउंटेंट के फिगर्स को. द नियरेस्ट कॉम्पिटिटर्स प्राइस फॉर बोथ द प्रोडक्ट्स आर 330 एंड 275 पर यूनिट रिस्पेक्टिवली. ओके, सो कॉम्पिटिटर्स का जो प्राइस है वो दिया है 330 फॉर ए एंड 275 फॉर बी. Okay, respectively, and if the company can match the competitor's price, it can sell 75,000 numbers each of two products. Okay, so number of units, selling ka jo units hum log ko diya hai, ye wo abhi change hoke 75,000 ho jayega. Okay, at this price. Okay, ye selling price ke upar hum log ka number of units 75,000 ho jayega. The production manager confirms that he can produce produce this product mix with the existing facilities. Okay, so there is no need to change any facilities in the company in the production process because we can produce these quantities using existing facilities, right? It means that there will be a no extra cost of any investment. Okay, the management engages you as a consultant and the following facts have been identified by you. Okay, so following facts are given. Product A undergoes 5 operations and product B undergoes 2 operations by subcontractors. Okay, although the total subcontractor charges are same for both the products. Okay, and 75% of overheads is accounted by 3 major heads relating to subcontracting operations, wise ordering, inspection and movement of components to and from the subcontractors work. Okay, so basically ये जो दो information है वो बहुत important है, क्योंकि इसमें बोला है कि product A जो है उसको 5 operations लगता है और product B को only 2 operations लगता है, right? और इधर बोला है कि 75% जो भी overhead है हम लोग का उसमें 75 मतलब total जो भी overhead है उसका 75% है ना वो हम लोग का सब कॉन्ट्रैक्टिंग ऑपरेशंस में जाता है. ओके, सो 75% जो है वो ऑपरेशन ओवरहेड. ओके, 75% ऑपरेशन ओवरहेड है और जो बाकी का बचेगा वो सिंपली वो रहेगा हम लोग का फिक्स्ड ओवरहेड. ओके, सो टोटल ओवरहेड्स आउट ऑफ दैट 75% विल बी ऑपरेशन ओवरहेड एंड ऑब्वियसली 25% विल बी फिक्स्ड ओवरहेड, राइट?
So this is the question we have to prepare. See, prepare a revised profitability statement to find out if the manager's proposal is viable. Okay, so revised profitability statement we have to prepare. Okay, so before preparing that revised statement, we have to compute some overheads and some details. Okay, see, question number 3. First of all, we have to calculate total overheads. Okay, because in the question they have given us per unit. Okay, जो भी दिया है वो per unit का हम लोग को दिया है question में, right? See, अभी overheads हम लोग को क्या क्या दिया है, direct material, direct labor and direct expense. ये तो हम लोग को पता है कि ये prime cost का part है, ये जितना हम लोग use करेंगे वो उतना ही रहेगा, right? So इसको हम लोग को कुछ नहीं करना है, उसमें changes नहीं बोला है. हम लोग को क्या data दिया है, हम लोग को ये जो overheads है उसके बारे में बोला है. ओके, 96 ये जो दिया है पर यूनिट का, उसके बारे में हम लोग को दिया है, राइट? सो इसका हेल्प लेके हम लोग को आगे क्वेश्चन को बढ़ाना है, राइट? सो 96 पर यूनिट. ओके, टोटल यूनिट्स कितना है हम लोग का, सी सोल्ड किया है मतलब प्रोड्यूस भी उतना ही किया रहेगा. सो टोटल यूनिट्स कितना है, 147,150. तो हम लोग को टोटल ओवरहेड मिल जाएगा. ओके, सो टोटल यूनिट्स 147,150 यूनिट्स, राइट? एंड ओवरहेड का जो रेट है वो ₹96. ओके, ओवरहेड का जो रेट है वो है ₹96. तो सिंपली हम लोग को वो कैलकुलेट करना है. 147,150 मल्टीप्लाइड बाई 96, इट कम्स टू 1,41,26,400. ओके, फिगर्स आर लार्ज हियर. सो रुपीज 1,41,26,400. ओके, सो टोटल ओवरहेड्स वी हैव कैलकुलेटेड 1,41,26,400. नाउ from this total overheads, see this adjustment is given. This total overhead तो हम लोग को पता चला, लेकिन उसका जो 75% है वो operation है और obviously 25% है वो fixed है, तो वो भी हम लोग को इधर calculate करके लेना है. okay, so total overhead कितना है, 1,41,26,400 का 75% हम लोग को चाहिए. okay, सो हम लोग को क्या मिलेगा, ऑपरेशन ओवरहेड्स यानी कि वेरिएबल कॉस्ट. सो 1,41,26,400 का 75%, दैट इज 1,05,94,800. ओके, नाउ बैलेंस 25% आर अज्यूम टू बी फिक्स्ड ओवरहेड. सो 1,41,26,400 का 25%. ओके, जो बैलेंस रहेगा वो हम लोग का रहेगा, सी 1,41,26,400 का 25%, दैट इज 35,31,600. ओके, 35,31,600 ये हम लोग का बेसिकली क्या आया, फिक्स्ड ओवरहेड. ओके, सो हियर वी हैव यूज्ड दिस एडजस्टमेंट टोटली. ओके, ये जो एडजस्टमेंट है वो टोटली यूज़ करके हुआ है, राइट? अभी हम लोग को फोकस करना है ये एडजस्टमेंट के ऊपर, क्योंकि इसमें क्या बोला है कि प्रोडक्ट ए अंडरगोस 5 ऑपरेशन. ओके, सो जो भी ऑपरेशन ओवरहेड हम लोग का फाइंड आउट करके हुआ है वो हम लोग को बोला है कि प्रोडक्ट ए के प्रोडक्शन में 5 ऑपरेशन है और बी में 2 है, तो अकॉर्डिंगली वो रेशो में हम लोग को डिवाइड करना पड़ेगा. ओके, सो दिस इज़ द टोटल ऑपरेशन ओवरहेड. ओके, टोटल ऑपरेशन ओवरहेड इज दिस मच. सो वी हैव टू डिस्ट्रीब्यूट अमंग ए एंड बी अकॉर्डिंग टू देयर रेशो. ओके, ऑपरेशन रेशो. सो एलोकेशन ऑफ वेरिएबल ओवरहेड्स, ऑपरेशन ओवरहेड इज इटसेल्फ अ वेरिएबल ओवरहेड. ओके, सो वेरिएबल ओवरहेड अंडर ए बी सी. ओके, सो ए का हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं. सो टोटल ऑपरेशन ओवरहेड हम लोग का जो आया है वो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग लिखेंगे 1,05,94,800. ओके, मल्टीप्लाइड बाय सी रेशो, ए का ऑपरेशन है 5, बी का ऑपरेशन है 2. ओके, सो रेशो इज 5:2, रेशो शुड बी 5:2. ओके, सो 5:2 इसका मतलब 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 डिवाइड बाय टोटल ना, दैट इज 7. ओके, सो ऐसे हम लोग को फाइंड आउट करना है.
सो 1,05,94,800 मल्टीप्लाइड बाय 5 डिवाइड बाय 7 इट इज़ सी राउंड ऑफ करना पड़ेगा ओके हम लोग को राउंड ऑफ करना पड़ेगा 75,67,714 ओके लाइक दैट फॉर बी टोटल वॉज 1,05,94,800 मल्टीप्लाइड बाय रेशियो इज नाउ 2/7 ओके सो 1,05,94,800 मल्टीप्लाइड बाय 2/7 इट कम्स टू दिस मच दैट इज 30,27,086 राइट सो हियर वी हैव completed all these calculations now we have to prepare one table so that that is profitability statement okay so computation of profit under ABC as per manager's suggestion right so हम लोग को क्या बोला है कि जो नया production units रहेगा see ये जो क्वेश्चन है इसमें ये दो एडजस्टमेंट हम लोग का फुल यूज़ करके हुआ है अभी ये पैरा है उसमें क्या सिंपली ये हम लोग को दिया है कि न्यू जो यूनिट्स रहेगा वो 75,000 यूनिट्स रहेगा दोनों केस में और उनका जो सेलिंग प्राइस है वो हम लोग को दिया है राइट सो 75,000 यूनिट्स सी 75,000 यूनिट्स 75,000 यूनिट्स ए एंड बी बोथ नाउ वी हैव टू प्रिपेयर अ प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट सो फर्स्ट ऑफ ऑल डायरेक्ट कॉस्ट हम लोग को सब लेना पड़ेगा सी डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर एंड डायरेक्ट एक्सपेंसेस एवरीथिंग इज गिवन इन द क्वेश्चन सो दिस इज कॉस्ट पर यूनिट एंड दिस इज अमाउंट सो कॉस्ट पर यूनिट में फर्स्ट ऑफ ऑल लिखेंगे डायरेक्ट मटेरियल 125 दोनों केस में सेम ही है डायरेक्ट लेबर भी उतना ही है ओके नेक्स्ट इज डायरेक्ट एक्सपेंसेस ओ आई एम सॉरी हियर 24 ओके हम लोग ने मटेरियल रिकॉर्ड किया हम लोग ने लेबर रिकॉर्ड किया अभी हम लोग डायरेक्ट एक्सपेंस रिकॉर्ड कर रहे हैं दैट इज 36 एंड 36 ओके सो आफ्टर दैट वी कैन कैलकुलेट द अमाउंट ऑल्सो सो 75,000 यूनिट्स मल्टीप्लाइड बाय दिस 125 इट कम्स टू 93,75,000 अभी दोनों जगह पे सब कुछ सेम है तो दोनों जगह पे सेम ही अमाउंट आएगा 93,75,000 प्राइम कॉस्ट दोनों का सेम ही आएगा ओके सो इधर हम लोग टोटल भी चाहिए तो ले सकते हैं सो 93,75,000 दोनों का टोटल आएगा 1,87,50,000 राइट नाउ नेक्स्ट इज डायरेक्ट लेबर सो 75,000 यूनिट्स मल्टीप्लाइड बाय 24 इट कम्स टू 18 लाख्स ओके 18 लाख्स इधर भी सेम ही आएगा क्योंकि डेटा सब सेम ही है और 18 लाख्स प्लस 18 लाख्स इट इज 36 लाख्स तो 36 लाख्स इन टोटल कॉलम इधर तक तो सब कुछ वेरी सिंपल वे में चल रहा है नेक्स्ट इज 75,000 मल्टीप्लाइड बाय 36 राइट सो 27 लाख्स हियर ऑल्सो 27 लाख्स प्लस 27 लाख्स 54 लाख्स ओके 54 लाख्स राइट अभी हम लोग इसका टोटल लेंगे तो हम लोग को प्राइम कॉस्ट मिल जाएगा सो 125 प्लस 24 प्लस 36 इट कम्स टू 185 हियर ऑल्सो 185 ओके नाउ इसका टोटल 93,75,000 प्लस 18 लाख्स प्लस 27 लाख्स इट कम्स टू 1,38,75,000 1,38,75,000 दोनों जगह पे सेम ही आएगा 1,38,75,000 प्लस टोटल करके भी लिख के रखते हैं हम लोग ये दोनों का टोटल दैट इज 2,77,50,000 2,77,50,000 ओके इधर तक तो सब कुछ सिंपल है इजीली हम लोग कर सकते हैं उसके बाद है वेरिएबल ओवरहेड्स ओके वेरिएबल ओवरहेड्स जो हम लोग ने फाइंड आउट किया है वो हम लोग को इधर कंसिडर करना है सी वेरिएबल ओवरहेड्स यानी कि ऑपरेशन ओवरहेड्स दोनों का जो हम लोग ने फाइंड आउट किया है वो हम लोग को उधर रिकॉर्ड करना है ओके
चलो रिकॉर्ड करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल जो ए है उसका हम लोग का आया है 75,67,714. ओके 75,67,714. एंड फॉर बी, बी का आया है 30,27,086. ओके 27,086. ओके टोटल हम लोग ले सकते हैं, टोटल इसका हम लोग को आएगा 1,94,800. ओके 1,94,800. ओके इन दोनों का टोटल. अभी हम लोग को चाहिए कॉस्ट पर यूनिट. सो बेसिकली अमाउंट डिवाइड बाई यूनिट्स करेंगे तो कॉस्ट पर यूनिट इजीली मिल जाएगा. सो 75,67,714 डिवाइड बाय 75,000 यूनिट्स. सी राउंड ऑफ करेंगे हम लोग, दैट इज़ 101. राउंड ऑफ करेंगे तो 101 हो जाएगा. इधर 30,27,086 डिवाइड बाय 75,000 यूनिट्स, इट कम्स टू डायरेक्टली रुपीज़ 40 ओनली, बिकॉज इट इज़ 0.36 ना, सो 40. ओके नाउ नेक्स्ट इज फिक्स्ड ओवरहेड. ओके नेक्स्ट इज फिक्स्ड ओवरहेड विच वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड. सी फिक्स्ड ओवरहेड है 35,31,600. ओके अभी ये फिक्स्ड ओवरहेड टोटल है, हम लोग को दोनों में डिवाइड करना है. ओके प्रोडक्शन भी दोनों का सेम ही है, तो हम लोग जो फिक्स्ड ओवरहेड है वो एग्जैक्टली हाफ कर सकते हैं, तो दोनों को भी इक्वली मिल जाएगा, राइट. सो ये जो फिक्स्ड कॉस्ट है उसको डिवाइड बाय 2 करके हम लोग दोनों में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. सो 35,31,600 इज़ द टोटल फिक्स्ड ओवरहेड. ओके सो डिवाइड बाय 2, सो वी कैन डिस्ट्रीब्यूट अमंग बोथ दिस प्रोडक्ट्स 17,65,800. ओके नाउ वी कैन राइट टोटल ऑल्सो, दैट इज 35,31,600. ओके 35,31,600 टोटल. नाउ वी हैव टू कैलकुलेट कॉस्ट पर यूनिट. सो 17,65,800 डिवाइड बाय 75,000. ओके इट कम्स टू 24. इट कम्स टू 24 इन बोथ दी केसेस. बोथ केस में सेम ही रहेगा, तो दोनों जगह पे हम लोग वही लिखेंगे 24 and 24. ओके Now we have to calculate the total cost. Okay, we have to calculate total cost. So 185, okay, plus 101 plus 24, total cost is 310. Here 185 plus 40 plus 24, it comes to 249. Okay, इसका भी हम लोग total ले लेते. Okay. सो टोटल कॉस्ट मिल जाएगा. सो 1,38,75,000 वॉज द प्राइम कॉस्ट प्लस दिस 75,67,714 प्लस 17,65,800 इट कम्स टू 2,32,08,514. ओके लाइक दैट फॉर दिस बी. Prime cost was 1,38,75,000 plus 30,27,086 plus 17,65,800. It comes to 1,86,67,886, right? So इन दोनों का total हम लोग लेंगे, तो देखते हैं कितना total cost आता है. So total हम लोग लेंगे. Okay, it comes to 4,18,76,400. Okay, up to this table is very simple. Now next is we have to find out profit and we have to record the sale. So selling price is given. Selling price for A it is 330 and for B it is 275. So we have to record 330 and 275. Okay. So अभी sales minus total cost करेंगे तो profit मिल जाएगा. So इधर तो very simple. इधर हम लोग को कितना मिलेगा? 20. सो 330
सॉरी 310 का टोटल कॉस्ट, उसमें प्रॉफिट ऐड हो गया 20, तो हम लोग को सेलिंग प्राइस मिल गया। रिवर्स जा रहे हैं तो माइनस कर रहे हैं, सो सेलिंग प्राइस इज़ 275 माइनस टोटल कॉस्ट इज़ 249, सो प्रॉफिट हम लोग को मिला 26 का। ओके 26 का प्रॉफिट मिला। वैसे ही सेल का टोटल अमाउंट रिकॉर्ड करेंगे, 75,000 मल्टीप्लाइड बाय 338 कम्स टू 2,47,50,000 ओके। सो सिंपली वी विल माइनस बी, इधर कैसे हम लोग ने रिवर्स कैलकुलेशन करके माइनस किया, वैसे ही प्रॉफिट हम लोग फाइंड आउट करेंगे। अगर डायरेक्टली 75,000 मल्टीप्लाई बाय 20 करोगे तो पॉइंट, ये जो क्वेश्चन है उसमें सब जगह पे पॉइंट का कैलकुलेशन हुआ है, तो आप लोग को एग्जैक्ट राउंड फिगर नहीं मिलेगा। सो बेसिकली हम लोग जैसे इधर माइनस किया वैसे ही इधर भी माइनस करेंगे। सो वी हैव टू माइनस फ्रॉम दिस सेल, सेल इज़ दिस मच माइनस दिस टोटल कॉस्ट 2,32,08,514, सो सिंपली प्रॉफिट इज़ 15,41,486, सो प्रॉफिट इज़ 15,41,486 लाइक दैट। हियर 75,000 टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स मल्टीप्लाइड बाय सेल इज़ 275, सो 2,6,25,000 ओके, माइनस दिस टोटल कॉस्ट 1,86,68,686, इट कम्स टू 19,57,114 ओके। सो ये दोनों जो प्रॉफिट का फिगर है इसका टोटल लेंगे तो देखते हैं कितना आता है। सो टोटल हम लोग को लेना है, इट कम्स टू 34,96,800 ओके। सेल्स का भी टोटल लेना बाकी है अभी, सो लेंगे 2,47,50,000 प्लस 2,06,25,000, इट कम्स टू 4,53,75,000। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस रिवाइज प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट वी हैव टू गो फॉर कंपेरिजन। सो अर्लियर प्रॉफिट फॉर बोथ दी प्रोडक्ट्स इट वॉज 25,64,350 एंड नाउ रिवाइज प्रॉफिट इज टोटल 34,98,600। सो ऑब्वियसली प्रॉफिट हैज़ बिन इंक्रीज, सो रिवाइज प्रॉफिट हम लोग का आया है न्यू वाला, दैट इज 34,98,600 ओके, माइनस अर्लियर प्रॉफिट, अर्लियर प्रॉफिट विच इज़ गिवन इन द क्वेश्चन दिस, दैट इज 25,64,350। सो बेसिकली हम लोग को समझ में आएगा कि कितना प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। सी इंक्रीज इन द प्रॉफिट, इंक्रीज इन द प्रॉफिट 34,98,600 माइनस 25,64,350, इट कम्स टू 9,34,250 ओके। सो रुपीज 9,34,250 प्रॉफिट हैज़ बिन इंक्रीज। So it is suggested that the proposal should be accepted, okay, because it is giving more profit to us, okay. So here we have completed illustration number 3. If you found this video helpful, then please like the video, do share with your friends, subscribe my channel and press the bell icon to get more updates, and please check my channel's playlist to get more videos on various topics. Thanks for watching, friends.